रेगिस्तान की सुनसान घाटियों में एक विशाल सांप अकेला बैठा था। तभी ऊपर से एक आर्मी हेलीकॉप्टर उड़ता है और जवान उसे खतरनाक मानकर नीचे उतरते हैं। मशीनों से हमला कर उसे जाल में फंसा लेते हैं और फिर उसी हेलीकॉप्टर में जंजीरों से बांधकर शहर की ऊंची बिल्डिंग पर बने लोहे के पिंजरे में बंद कर देते हैं। अचानक रात को तेज बिजली कड़कती है। सांप जोर से फुफकारता है और अपनी पूंछ से पिंजरा तोड़ देता है। जवान गोलियां चलाते हैं, लेकिन सांप किसी को नुकसान पहुंचाए बिना सीधा चुपचाप समंदर की ओर चला जाता है। लेकिन सांप को कोई लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया,